फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो टेक्निकल हिंदी गुरु चैनल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं और आरएसएम एसएसबी एलडीसी भर्ती को लेकर बात करेंगे। एलडीसी के छात्रों के लिए बुरी खबर, यहाँ पर बहुत बड़ा अपडेट आपके सामने निकल कर आया है और इस पूरी वीडियो में उसी अपडेट के बारे में बात करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि जो एलडीसी के जितने भी छात्र हैं, कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती जो एलडीसी की लोअर डिवीजन क्लर्क की जो भर्ती हुई थी, उसको लेकर एक बड़ी अपडेट और बड़ी खबर आपके लिए यहाँ पर आ चुकी है। टाइपिंग एंड एफिशिएंसी टेस्ट को लेकर एक आज का बड़ा अपडेट। तो पूरी वीडियो को देखते रहिएगा बिना स्किप किए। उससे पहले मैं कहना चाहूँगा फ्रेंड्स, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आरएसएम एसएसबी और राजस्थान की जो भी वैकेंसी जॉब वैकेंसी होती है उनका अपडेट होता है, सभी आपको वीडियो के माध्यम से हम बताते रहते हैं। तो चलते हैं फ्रेंड्स न्यूज़ की तरफ, जहां पर आपको आरएसएम एसएसबी की एलडीसी भर्ती को लेकर एक बड़ा अपडेट आ चुका है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये न्यूज़ जो है आप ट्विटर हैंडल पर चेक कर सकते हैं। जी राजस्थान न्यूज़ के ट्विटर हैंडल पर आप चेक कर सकेंगे। यहाँ पर आप सबसे पहले डेट को देखिएगा, जिससे आप ये ना कहें कि सर पुरानी न्यूज़ आपने बता दी। 11:21 की न्यूज़ है, जो 28 मार्च 2019 यानी आज की न्यूज़ है। आज 28 मार्च। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो भी अपडेट होते हैं सभी लेटेस्ट अपडेट बताए जाते हैं। मैंने आपको डेट इसलिए दिखाई जिससे आप ये ना बोलें कि सर आपने पुरानी न्यूज़ दे दी। यहाँ पर देखिए साफ साफ बताया गया है। जयपुर से न्यूज को प्रकाशित किया गया है। एलडीसी भर्ती परीक्षा 2018 से जुड़ा मामला, परिणाम जारी हुए हो गया करीब एक महीने का समय, लेकिन आरएसएसबी ने अभी तक तय नहीं किया पैटर्न। टाइपिंग और दक्षता का पैटर्न नहीं किया गया तय। ऐसे में चयनित अभ्यर्थियों पैटर्न को लेकर असमंजस में 5 साल बाद निकाली गई एलडीसी की भर्ती परीक्षा। देखिए फ्रेंड, जो वैकेंसी है एलडीसी की, वो इस बोर्ड ने जो है एलडीसी भर्ती को 5 साल बाद निकाला है, और 5 साल बाद निकाला है लेकिन उस पर भी काम सही से नहीं हो पा रहा है। 5 साल बाद भर्ती निकालने के बावजूद भी यहाँ पर जो है अभी भी कोई भी यहाँ पर कंप्लीट नहीं हो पाई है। भर्ती को करीबन 1 साल हो चुका है पूरा। जो एलडीसी की भर्ती है, छात्रों ने काफी धरना प्रदर्शन किया, उसके बाद इसका परिणाम यानी फर्स्ट जो आपका एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट घोषित किया गया था। परिणाम जारी हुए तो करीबन 1 महीना हो ही चुका है, क्योंकि आपका जो इसका रिजल्ट था वो करीबन 1 महीने पहले घोषित हो चुका है। रिजल्ट घोषित जब हुआ, जब छात्रों ने धरना दिया और बोर्ड पर ज़्यादा प्रेशर हुआ, उसके बाद इसका रिजल्ट जो है जारी किया गया। लेकिन अब बात रहती है कि इसका टाइपिंग टेस्ट एग्जाम पैटर्न क्या होगा, वो अभी तक बोर्ड ने जारी नहीं किया है। ना ही इसका पैटर्न जारी किया और ना ही टाइपिंग और दक्षता पैटर्न अभी भी कोई जारी नहीं किया कि कैसे इसकी परीक्षा को कंडक्ट करवाया जाएगा। बोर्ड ने अभी कोई भी उसके बारे में नहीं सोचा है और ना ही ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर कोई अपडेट दिया है। तो इसके आपके लिए क्या राय है, एक बार कमेंट में जरूर बताइएगा फ्रेंड। जो भी राय होती है मैं आपसे चाहूंगा कि आप इस चीज को राय दें। साथ ही यहाँ पर जो है एक और ट्वीट दिया है राजस्थान ने, जी राजस्थान न्यूज ने, वो भी 8 घंटे पहले का है, बिल्कुल तभी का लेटेस्ट न्यूज है अपडेट। करीब 1 साल से ज्यादा का समय हो गया विज्ञप्ति निकाले, लेकिन अभी तक सिर्फ एक चरण में हो पाया है संपन्न। वैकेंसी जो है आरएसएम एसएसबी एलडीसी की, वो करीबन 1 साल से ज्यादा समय हो चुका है विज्ञप्ति निकाले, लेकिन अभी तक केवल उसका एक ही चरण कंप्लीट हो पाया है। और ना ही जो है जो दूसरे चरण की परीक्षा है एलडीसी की, उसकी डेट को कंफर्म क्लियर किया गया है। ना ही उसका एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, किस तरह से टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा, वो कोई भी यहाँ पर बोर्ड ने जारी नहीं किया है। तो फ्रेंड्स, आपकी क्या राय है कमेंट में जरूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो टाइपिंग होगी, मुझे तो ऐसा लगता है कि जो टाइपिंग है आपकी जो होने वाली है दूसरा चरण, वो आपका लोकसभा चुनाव के बाद ही कंप्लीट करवाया जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर लोकसभा चुनाव के बाद ही कंप्लीट करवाया जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है जो लोकसभा में जो अभी भी जो है आपका आचार संहिता लग चुकी है। आचार संहिता में कोई भी एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाया जाता है। लेकिन यहाँ पर जो है एग्जाम पैटर्न तो ये जो है दे देते वेबसाइट पर कि किस तरह से इसका एग्जाम पैटर्न है, किस तरह से टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा, लेकिन वो भी यहाँ पर कोई भी अपडेट नहीं निकल कर आया है। तो फ्रेंड्स, फिलहाल इतना अपडेट था, आगे का अपडेट जो भी रहेगा तो बता दिया जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। टेक्निकल हिंदी गुरु चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। आरएसएम एसएसबी से जुड़ी सभी अपडेट्स आपको वीडियो के माध्यम से बताते रहते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।